दिखाने वाली हूँ ईयरफोन, और ये मेरे पापा ने मंगवाया है अमेज़न से अपने लिए। तो हम अपनी अनबॉक्सिंग स्टार्ट करते हैं। तो ये हमने खोल लिया है और इसके अंदर सेफ्टी के लिए पॉलिथीन आती है। ये कौन से कलर का है रिधिमा? ये है ब्लू कलर का। दिखाओ पापा को ठीक से कैसा है। लास्ट वाला तो ब्लैक था ना? यस। हाँ। अच्छा, इसके साथ साथ कौन सी एसेसरीज हैं? एक ये है। और ये जो ईयरबड्स। ओके, के लिए है। ठीक है। मैग्नेट और ये एक छोटी सी तार दी गई है। चार्जिंग केबल। चार्जिंग केबल ओके। रेड कलर की। और ये जिससे कभी भी बात करनी हो तो इसलिए ये दे रखा है इसके अंदर जोड़ के। ओके, ठीक है। अब इसको चार्जिंग पे लगाएं और ट्राई करें। अब इसको चार्जिंग पे लगाते और ट्राई करते हैं। ठीक है। आप अपने व्यूवर से कुछ कहना चाहोगे? मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन पे प्रेस कर देना।